दोस्तों बीच सड़क पे एक गड्ढा होता है और लोग वहाँ से गुजर रहे होते हैं और सारे उस गड्ढे को देख रहे होते हैं, लेकिन उस गड्ढे को कोई भी नहीं ढांकता। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा चल। तभी सड़क से एक लड़की और उसका कुत्ता गुजर रहा होता है, तो कुत्ता इशारा करता है लड़की को कि ये गड्ढा है, इसको ढांकना चाहिए। लड़की और उसका डॉग इधर उधर देख रहा होता है कि आखिर इस गड्ढे को हम कैसे बंद करें। तभी डॉग को एक आइडिया आता है, लेकिन वो देखने से पहले चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, और आपको कौन सा डॉग पसंद है कमेंट में जरूर बताएं। फिर क्या लड़की और उसका कुत्ता उस गड्ढे के ऊपर कुछ डाल देता है, जिस पे सारे लोगों की नजर चली जाए।